अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, दिस इज़ माई फर्स्ट लेक्चर ऑफ थर्ड टर्म फ्रॉम इंग्लिश टेक्स्ट बुक यूनिट नंबर 8 द हेयर वार्म अप. हेयर आर सम जम्बल्ड नेम ऑफ एनिमल्स अनजम्बल देम. ये कुछ अनस्क्रैम्बल्ड फॉर्म में जो हैं स्पेलिंग लिखे हुए हैं एनिमल्स के, हमने उनको करेक्ट फॉर्म में लिखना है. फर्स्ट वन जो फ्रॉग, लाइन, डियर, ऑस्ट्रिच, ईगल, स्पाइडर, टाइगर, हेयर, स्नेक एंड क्रैब. विच ऑफ दीज एनिमल्स किल अदर एनिमल्स. इसमें से जो दूसरे जानवरों को मारने वाले जो एनिमल्स हैं, दूसरे जानवरों को किल करते हैं, उसमें स्नेक एंड टाइगर है, लाइन है. इसके अलावा हु इज़ द मोस्ट हार्मलेस अमंग ऑफ दीज. इनमें हार्मलेस जो दूसरों को नुकसान नहीं पहुँचाते वो डियर है, ऑस्ट्रिच है, इसके अलावा फ्रॉग है, हेयर है. मतलब ये हार्मलेस एनिमल्स हैं जो दूसरे जानवरों को नुकसान नहीं पहुंचाते. लेट्स रीड. आज हम स्टोरी पढ़ेंगे हेयर के बारे में. हेयर वेंट टू विजिट द ब्लैक स्मिथ्स वेजिटेबल प्लॉट टू ट्रीट हिमसेल्फ टू स्वीट एंड जूसी कैबेजेस. द ब्लैक स्मिथ सॉ द डैमेज डन बाय हिज अनवेलकम्ड विजिटर एंड टार्ड द होल through which the hare entered. Along came the hare, squeezed through the hole, and there he was with tar all over his coat. How shall I clean it? He wondered. I know. Off he ran to the forest and rolled in the grass, but there were dry leaves on the ground there. The more he rolled, the more leaves stuck to his coat. The hare got up, saw his own shadow, and quaked with fear. He looked like a monster with big brooms for ears. I'll run to the fields, he said. Maybe the leaves will drop off as I go. Turn on next page, page number 90. And off he ran. In the fields, he met a cow. The moment the cow saw him, she took to her heels. I must look really frightening if the cow is afraid of me, thought the hare. I better go back to the forest before my brother hares see me and laugh. In the forest, he met the bear. The bear gave a frightened grunt and climbed up the top of a tree. What a great fellow I am! The hare cried out. Even the bear runs up a tree all the sight of me. I need fear nobody anymore. I'm the master of the forest. He slowed down and looked around him. Suddenly he saw the wolf with the fox following behind. Just you wait, you brutes, I'll teach you to terrorize a forest, the hare said to himself. He rose on his hind legs, picked up his long ears and went straight for the wolf. The wolf and the fox saw the monster and stopped, scared out of their wits. In an angry voice, the hare shouted as loud as he could, "Who dares to scare the little hares?" Breathless from the fear and with his tail between his legs, the wolf whispered to the fox, "Who is this beast? What is he doing in our forest?" Ask him, "My dear, but ever so politely, who are you, my good man?" The fox inquired, "And where are you from?" The hare leapt high and shouted more fiercely, "I'm the wood demon, master of the forest. The lion king of beasts bade me keep order in the forest and punish wrongdoers. You sly fox are the first I shall deal with." The hare leaped even higher, kicking his legs and scattering dry leaves on the ground. The wolf and the fox took fright and ran back to the forest. The hare ran back to the thickets and could not stop jumping for joy. In time, the branches brushed his coat, क्लीनिंग ऑफ ऑल द ड्राई लीव्स. यहाँ पर आज आपकी जो आज का लेक्चर है, इसकी यहाँ पर डेट मैंशन करेंगे. इसने आपने ये सारी रीडिंग करनी है और डिक्टेशन वर्ड्स जो है आपने जो है वो अपनी नोटबुक के ऊपर लिखने हैं.
उसके अलावा ये जो वर्ड मीनिंग है आपने ये हाईलाइट करने हैं, यहाँ पे ब्लैक स्मिथ, लोहार, टार्ड, तारीक, घाड़ा और स्यामादा। क्वेट का यहाँ पे स्टूडेंट्स ये जलजला वर्ड है, ये थोड़ा कंप्यूटर में मिस्टेक है, टाइपिंग एरर है, तो ये जो है यहाँ पे जलजला इसकी करेक्शन कर लें। साइट नज़र, ब्रूट जालिम या वैशी, टेररइज डराना, विट्स जानना, इंक्वायर पूछना, फियर्सली ज़बरदस्त या शदीद, डिमन भूत, एंड बेड हुक्म दिया, एंड थिकेट झाड़ी। इसके अलावा आपने ये वर्ड्स हाईलाइट करके आपने इनके मीनिंग जो है वो बुक के ऊपर लिखने हैं। उसके बाद ये आपने अपनी नोटबुक के ऊपर प्रॉपर डेट एंड डे के साथ जो है वो आपने पेज अपना रेडी करना है, मार्जिन लाइन लगा के ऊपर यूनिट नंबर 8 मेंशन करेंगे, नेम लिखेंगे द हेयर, डिक्टेशन वर्ड ब्लैक स्मिथ, ब्रूट्स, इंक्वायर्ड, डिमन, बेड, क्विक्ड, टेररइज, फियर्सली, टिकट्स एंड साइट। ये जो है आपने डिक्टेशन वर्ड लिखनी है और साथ आपने वर्ड्स ऑपोजिट जो है वो अपने नोटबुक पे लिखने हैं, अनवेलकम, वेलकम, मोर, लेस, स्केटरिंग, गैदरिंग, पोलाइटली एंड रूडली। ये आपका आज का टास्क था। आपने आपने नंबर 8 जो द हेयर है उसकी रीडिंग करनी है, उसकी डिक्टेशन और वर्ड ऑपोजिट जो है वो अपनी नोटबुक के ऊपर लिखने हैं एज अ होमवर्क, और इसके अलावा आपने वर्ड्स हाईलाइट करके इनके मीनिंग जो है वो बुक पे लिखने हैं। हम इसकी एक्सरसाइज जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। आपने आज का काम सारा कंप्लीट करके इसको लर्न भी करना है। थैंक यू स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।